से बारिश नहीं हुई थी। पेड़ सूखने लगे थे, जमीन फट गई थी और हर जानवर प्यासा था। पूरे जंगल में सिर्फ एक छोटा सा गड्ढा बचा था, जिसमें थोड़ा सा पानी रह गया था। लेकिन वो गड्ढा दो जंगलों की सीमा पर था। एक तरफ लाल शेर का इलाका और दूसरी तरफ सफ़ेद शेर का इलाका। लाल शेर बहुत घमंडी था। उसने उस पानी वाले गड्ढे को अपना इलाका बता दिया और जंगल के दूसरे जानवरों को वहां आने से मना कर दिया। वह गरज कर बोला, जो मेरी बात मानेगा वही पानी पिएगा। सारे जानवर डर गए। किसी में हिम्मत नहीं थी उसके खिलाफ कुछ कहने की। एक दिन सफ़ेद शेर, जो पहले जंगल का राजा था, अपने जानवरों के साथ वहां पानी पीने आया। लाल शेर ने उसे रोक दिया। दोनों के बीच बड़ी बहस हुई और फिर एक जोरदार लड़ाई शुरू हो गई। जंगल की जमीन कांप उठी, पेड़ झूमने लगे। दोनों शेरों ने पूरी ताकत लगा दी, लेकिन आखिरकार सफ़ेद शेर हार गया। लाल शेर ने उसे सबके सामने पकड़ लिया और कहा, अब तुम मेरे गुलाम बनोगे, तभी तुम्हारे जानवरों को पानी मिलेगा। बेचारा सफ़ेद शेर मजबूर था। वह झुक गया। यह सब नज़ारा सफ़ेद शेर का छोटा बेटा देख रहा था। उसकी आंखों में आंसू थे। उसके पास खड़ा था उसका सबसे अच्छा दोस्त, एक बड़ा मजबूत गोरिल्ला। गोरिल्ला ने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, रो मत दोस्त, हम कुछ करेंगे, हम सबको आज़ाद कराएंगे। रात के अंधेरे में दोनों ने योजना बनाई। उन्होंने तय किया कि अब वे अकेले नहीं लड़ेंगे, बल्कि पूरे जंगल को एकजुट करेंगे। छोटा शेर सबके पास गया और बोला, अगर हम सब साथ आ जाएं, तो लाल शेर हमें कभी नहीं हरा सकता। पानी सबका है, किसी एक का नहीं। धीरे धीरे हाथी, हिरण, बंदर, लोमड़ी, घोड़ा, सब जानवर तैयार हो गए। सबने कहा, अब बहुत हुआ, अब हम साथ मिलकर लाल शेर को सिखाएंगे कि असली ताकत क्या होती है। अगली सुबह जब लाल शेर अपनी टोली के साथ गश्त कर रहा था, तभी गोरिल्ला और छोटा शेर सामने आ गए। लाल शेर हंसते हुए बोला, अरे छोटे शेर, क्या तुम मुझे फिर से चुनौती दोगे? छोटा शेर गरज कर बोला, हाँ, पर इस बार मैं अकेला नहीं हूँ। इतना कहते ही पेड़ों के पीछे से हाथी, घोड़े और सैकड़ों जानवर निकल आए। गोरिल्ला ने जोर से दहाड़ लगाई और जंगल में युद्ध शुरू हो गया। हाथी ने अपनी सूंड से लाल शेर के सैनिकों को परे फेंक दिया। बंदरों ने पेड़ों से कूदकर चारों तरफ से घेर लिया। गोरिल्ला और छोटा शेर मिलकर लाल शेर का सामना करने लगे। लाल शेर ने पूरी कोशिश की, लेकिन इस बार जंगल की एकता उसके अहंकार से ज्यादा मजबूत थी। आखिरकार लाल शेर गिर पड़ा, थका और हार गया। छोटा शेर उसके पास गया और बोला, अब समझे लाल शेर, ताकत अकेले रखने से कुछ नहीं होता। ताकत तो तब होती है जब सब साथ हों। हम तुम्हें सजा नहीं देंगे, क्योंकि असली राजा वही होता है जो दूसरों के साथ न्याय करे। लाल शेर शर्म से सिर झुका देता है। वह धीरे से कहता है, तुम सही कहते हो, अब पानी सबका होगा। उस दिन से जंगल के सभी जानवर एक साथ पानी पीने लगे। कोई छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं, सब बराबर। कुछ ही दिनों बाद आसमान में काले बादल छा गए, बिजली चमकी और बारिश शुरू हो गई। जंगल फिर से हरा भरा हो गया। छोटा शेर और उसका गोरिल्ला दोस्त बारिश में नाचने लगे। सफ़ेद शेर मुस्कुराते हुए उन्हें देख रहा था। लाल शेर भी अब सबके साथ बैठा था, शांत और विनम्र। और इस तरह उस सूखे जंगल ने सीखा कि एकता और दया से बड़ी कोई ताकत नहीं होती। अगर सब साथ रहें, तो सबसे बड़ा संकट भी जीत में बदल सकता है।